आसाम जाबो आसामे गेले তোমায় পাবো মনে করি আসাম যাবো আসামেতে চাকরি নেবো বাবু বলে কাম কাম সাহেব বলে ধরিয়া সর্দার বলে লিবো পিঠের চাম। क्या कहा? आना है। माफ कीजिएगा मोहतरमा, अब मुझे अपना फ्यूचर बनाना है। मेरा मन कहने लगा पास आके न तू दूर जा। हीरो तू मेरा हीरो है विलन जैसा काम न कर सपनों दे इस रानी को ऐसे तो बदनाम। सुन मैं वापस आ गया तू फिर से डरेगा जिस तरह फ्लॉप हुआ अब क्या करेगा मैं पहले से फेमस था शाने तू क्या मेरा छोटे सीन चेंज। मैनू ले तू जाना अपने नाल तेनू ले हाय, हेलो। आपका कोई बॉयफ्रेंड है क्या? नहीं। तो मैं बन जाऊं? आपकी कोई बहन है क्या? नहीं तो मैं बन जाऊं? आ? ये जिस्म है तो क्या, ये रूह का लिबास है, ये दर्द है तो क्या, ये इश्क की तलाश है, फना किया मुझे। কালকে রাতে কই ছিল? কয়বার বলবো অ্যাসাইনমেন্ট করতেছিলাম। সালমান তুমি কলেজ ড্রপ আউট। নাদিয়া কে? তুমি ওকে কালকে নোটস পাঠাইতে বলছো কেন? নোটস তো আমি এটা নোটস পাঠাইতে বলছি, আমি বলছি নোটস পাঠাও। थोड़ी देर करदा हां हर फोन ते कहना है कि प्रधानमंत्री जिन्ना बिजी तो रहना है, बिजी तो रहना है, मैनू मिठा बहुत। अरे मोने दिले ताला ना कमे ना रे जाला ना काटे ना रे ए जादुर घोर। अरे যত বেঁধে রাখি এই মন উড়ো পাখি খাটে না তো প্রেমে কোনো জোর। বাবু বলে কাম কাম সাহেব বলে ধরিয়া সর্দার বলে লিবো পিঠের চাম। এ বাপুরাম পাকি দিয়া চলাই লিয়া সাম, এ বাপুরাম পাকি দিয়া চলাই লিয়া সাম। Excuse me, ma'am. Can I just get your Instagram ID? Why? Because my parents said I should follow my dreams. दिल न जाने दिल न दिल खो गया हो गया किसी का, अब रास्ता मिल गया खुशी का। लम्हे फिर से कहते हैं अश्कों से है पलछिन बहते। I can't eat, I can't sleep, I can't breathe without you। कैसे बीती रातें मेरी तेरे लिए কত দূরে গেলে গেছে বাবু তোমাকে, ধীরে ধীরে দাঁড়ে গেছে বাবু তোমাকে, একটা তো পাতা মেলাতে ভয়টা কেন পাও? हम तो चुपके तुमको देखा करते हैं, बातें तेरी बस सोचा करते
Facebook? Yes. Instagram? Yes. WhatsApp? Yes. TikTok? Yes. Boyfriend? No. मैं उच्चियां उच्चियां दीवारां रखियां इस दिल ते चार चफेरे नाले सांभ के रखनियां कोई दिल तेरा ডুবে ডুবে ভালোবাসি তুমি না বাসলেও আমি বাসি सॉरी सॉरी बोल रही हूँ एटीट्यूड वाला सॉरी थोड़ी ना बोल रही हूँ सॉरी बच्चा कान पकड़ के सॉरी बोलना है एक सेकेंड সেই তুমি কেন এত অচেনা হলে সেই আমি কেন তোমাকে দুঃখ দিলে धागे तोड़ लाओ चांदनी से नूर के दिल का दरिया बह ही गया इश्क इबादत बन ही गया হাই এভরিওয়ান সো আজকে মনে হলো আমি আপনাদের সাথে আমার একটু মনের কথা শেয়ার করি সেটা হচ্ছে আমরা যারা এই মেডিকেল প্রফেশনে আছি বা যারা স্টুডেন্ট আছে তাদের লাইফটা এত বেশি স্ট্রেসফুল কারণ চিন্তা করে দেখেন আমাদের কাছে কিন্তু কখনো কেউ ভালো সংবাদ নিয়ে আসে না সবাই তাদের কষ্ট তাদের ব্যথা এগুলো নিয়েই আসে আই লাভ ইউ আমার মনের ঘরে চাঁদের আলো জুইয়া জুইয়া পরে পুষে রাখবো রাখবো রে কত কথা মন ছুঁয়ে হৃদয়ে হারায় কিছু কথা প্রজাপতি কিছু হলো তারা কিছু কথা বোঝে না শুধু তুমি जाने मेरी मैं तेरी हाँ जी तेरी तू कर ले यकीन मैनू प्यार हार्ट बीट मिसिंग जब तो लुक में हिंदी आई लव तेरा बेबी मुझे टेक मी टू द स्काई promise water and never coming down from your eye आई हो कहाँ से गोरी आँखों में प्यार लेके आई हो कहाँ से गोरी आँखों में प्यार लेके दिल्ली शहर का सारा मीना तेरा बैक रेफरेंट दोनों मारे से करंट मैंने दिल में लगा ली तेरी फोटो हाय रे मेरी मोटो हाय रे मेरी मोटो हाय रे मेरी मोटो हाय रे मेरी मोटो তুমি চোখে রাখো কাছে কি বদলে দাও মনে রেখো আমি ছিলাম आंखें
मरहबा